अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वहीद टिप्स में खुशामदीद। इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहता हूं कि कैसे आप अपने स्मार्टफ़ोन से मैसेज की रिंगटोन जो है उसको चेंज कर सकते हैं। नॉर्मली ऐसा होता है कि काफ़ी लोग कहते हैं कि यार नहीं होती मैसेज दी रिंगटोन चेंज, मैं तेन किया भी सी। ऐसे होता नहीं है, दरअसल हो जाता है कि मैसेज की रिंगटोन चेंज हो जाती है अगर हमें किसी चीज़ का पता हो तो। जब एक चीज़ का नहीं पता है तो वो नहीं हो सकती। रिंगटोन तो हम जो है बहुत इजीली चेंज कर लेते हैं सेटिंग्स में जाके। ठीक है, सेटिंग में जाएंगे, ऑडियो प्रोफाइल में जाएंगे, यहाँ पे आ रहा है। अब आप देख सकते हैं कि एडिट में गए और यहाँ पे लिखा हुआ है सिम वन जोंग। जैसे मेरे पास जोंग की सिम है रिंगटोन, ठीक है, ये रिंगटोन तो लगा ली। पर यहाँ पे एसएमएस की जो है, मैसेज की जो है रिंगटोन कहाँ है, वो तो है ही नहीं। तो लोग कहते हैं कि लगेगी भी नहीं, लग जाती है, इतना मुश्किल नहीं है। आइए मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए आपने जाना होता है अपने मैसेजिंग में। ठीक है, ये जैसे मैसेज, ये ऐप है, मैसेजिंग में जाना होता है। तो उसके अंदर जाने के बाद जो है आपको जाना है इसकी सेटिंग में। ठीक है, तो सेटिंग का हमें खुद ही मालूम करना पड़ता है। सेटिंग कहाँ पे है, ये जो थ्री डॉट्स हैं ऊपर बने हुए, ठीक है, ये इसमें हम गए और सेटिंग में गए। सेटिंग में जाने के बाद जो है हमने करनी है रिंगटोन चेंज। नीचे जाएंगे, काफ़ी सारी सेटिंग्स हैं, इनके बारे में आप पूछते रहिएगा, मैं आपको बता दूंगा, कोई मसला मसाइल नहीं है, इंशाल्लाह सभी समझा देंगे। आपने जाना है एसएमएस की रिंगटोन चेंज करने के लिए साउंड्स में। ठीक है, साउंड्स में जाएंगे, नीचे आगे देखें नोटिफिकेशन, तो ये साउंड्स में वाइब्रेट वगैरह सब कुछ आ गया। तो यहाँ पे लिखा हुआ है साउंड्स, ये बन गए। ठीक है, या आपने कोई भी रिंगटोन लगानी हो तो उसके ऊपर ओके करें, ये ओके का नीचे बटन है, इसको ओके करें, आपकी रिंगटोन लग जाएगी। अब मुझे कोई भी मैसेज आएगा या कुछ भी आएगा तो वो जो है रिंगटोन चेंज बजेगी। ऐसे करते हैं अपनी एसएमएस की रिंगटोन चेंज। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपकी इस वीडियो से मदद हुई हो, थोड़ी सी भी मदद हुई हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, नीचे अच्छे से कमेंट्स करें, लाइक करें। थैंक यू वेरी मच। Catch me on Facebook, Wahid Ashraf, CNA@facebook.com. Thank you.